अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हकीम यासर फ़ात। मेरा आज का मौजू हिचकी के बारे में है। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन के बटन को दबा दें ताकि मेरी तमाम वीडियोस पर वक्त आप तक पहुंच सकें। हिचकी एक तशन्नुजी मर्ज़ है जो मैदे या आंतों की खराश से होती है। फेफड़े जिस तरह इस मूजी मर्ज़ को रफ़ा करने के लिए हरकत करते हैं और इसी हरकत का नाम खांसी है, इसी तरह फ़हम मैदा की हरकत का नाम हिचकी है। इस मर्ज़ में कभी फ़हम मैदा और कभी तमाम मैदे की हरकत ऊपर को हो जाती है, इसीलिए इसे तिब में हिचकी कहते हैं। वजूहात: तेज़ गर्म चीज़ें खाना या सफ़रा का मैदे पर गिरना, बदहज़मी, कलेजा जलना, जिगर के फेल की सुस्ती, देर हज़म व चीकनी ग़िज़ाओं का खाना, मैदे में री की कसरत, हिस्टेरिया और असाब के बाद दूसरे अमराज, वर्म वैदा वगैरह से भी यार्ज़ा हो जाता है। अलामात: हिचकी एक आम और ज़ाहिरी मर्ज़ है। कभी कभी हिचकी इस कदर शदीद होती है कि 1 मिनट में 50 या 60 बार तक नौबत पहुंच जाती है। इलाज: इसके लिए ख़ास तौर पर इलाज लेकर आया हूँ। इसमें जो पहली प्रोडक्ट है अक्सर हिचकी ड्रॉप्स, 15-15 ड्रॉप्स खाना खाने के 1 घंटे बाद सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। मर्ज़ की शिद्दत में 2-2 घंटे बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़े से पानी में मिलाकर। दूसरी टैबलेट है त्रियाके मैदा, टैबलेट की शक्ल में 2 टैबलेट सुबह दोपहर शाम खाना खाने के 1-1.5 घंटे बाद ताज़े पानी से इस्तेमाल करें। कुछ रोज़ मुसलसल दवाई इस्तेमाल करने से हर किस्म की हिचकी अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो जाती है। परहेज़ में शकील बादी, देर हज़म अशिया, ज़्यादा देर हज़म अशिया से परहेज़ है। ग़िज़ा में मरीज़ को जब मर्ज़ शिद्दत हो तो खुराक बंद कर दें, दूध सोडा वगैरह दें, शिकंजबीन दें। जब दौरा ख़त्म हो जाए तो धीरे धीरे हल्की और ज़ूद हज़म ग़िज़ाएँ दें। जो लोग मुझसे इलाज और राब्ते के लिए कांटेक्ट करना चाहते हैं, मेरे कांटेक्ट नंबर नोट फरमा लें: 0303-870-1370, व्हाट्सएप नंबर 0310624680। जो लोग दूसरे शहरों में रहते हैं वो डाक और TCS के ज़रिए भी मेडिसिन मंगवा सकते हैं।